आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं टावा की 4 चैनल DVR की। ठीक है, इसके अंदर यहाँ इसकी डिटेल लिखी हुई है। ये 4 चैनल का DVR है और इसकी सारी रेंज, और ये 1080 मेगापिक्सल सपोर्टेड है। यहाँ इसके अंदर इसका एक थोड़ा सा मैनुअल तो नहीं बोलेंगे, लेकिन इसके अंदर हार्ड ड्राइव अलग से लगानी होती है, वो इसकी सारी इंस्ट्रक्शन है किस तरीके से इंस्टॉल करनी है, और इसके साथ जो सामान आता है वो भी दिखा देता हूँ आपको। ये इसका मैनुअल है, इसके साथ सपोर्टेड एक माउस है, अडॉप्टर है, दो केबल्स हैं हार्ड ड्राइव के लिए और हार्ड ड्राइव के स्क्रू। अभी हम इसको लगाएंगे। वो चैनल DVR चार कैमरे सपोर्टेड होंगे। इसमें पीछे की भी लग सकती है, HDMI भी, माउस कीबोर्ड का ऑप्शन भी है, इंटरनेट का भी है, और ये इसका इसको पहले खोल लेंगे। इसके अंदर हार्ड ड्राइव लगती है क्योंकि इसके साथ आती नहीं है। इसको अभी हम पहले खोल लेंगे। सर्किट है। अब इसके अंदर हम लगाएंगे हार्ड ड्राइव। मैं हार्ड ड्राइव लगा रहा हूँ, 500 GB की हार्ड ड्राइव लगा रहा हूँ। तो इसके अंदर कम से कम एक कैमरा यूज करेंगे तो अच्छी खासी की स्टोरेज आ जाएगी। तो ये खोल लेते हैं। GB भी लिखा हुआ है इसमें। लगेगी कैसे ये आपने खाली हार्ड ड्राइव देनी अलग से, ये दोनों केबल के साथ आती हैं। हार्ड ड्राइव की हो गई, पावर की केबल हो गई। पहले आप इसके अंदर लगा लें। आपको दिख ही जाएगा जैसे भी आपने लगाना। एक लग गई। इसमें लग गई। ये हमारी हार्ड ड्राइव भी इसमें लग गई। ये तार ऐसे हो जाएंगे, नीचे हो जाएंगे जब कवर लगेगा। तो बाद इसके साथ DVR के साथ क्या आते हैं चारों इसको ऐसे पकड़ के और इसकी बैक साइड को इधर लगाएंगे। आपने देख लिया, अभी हार्ड ड्राइव भी इसके अंदर लग गई है और अब बस इसको बंद करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से इसमें कैमरे लगाने और फिर इसको ऑनलाइन करना।